हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज हम यहाँ पर करने वाले हैं टाइम एंड स्पीड यानी कि चाल, समय और दूरी के क्वेश्चन जो कि हमारे एग्जाम में बार बार पूछे। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हाँ, जो हमारा टाइम एंड डिस्टेंस का चैप्टर है मैथ का, काफ़ी इम्पोर्टेंट है, जैसा कि टाइम एंड वर्क है। इसी तरीके से ही हमारा टाइम एंड स्पीड यानी कि टाइम, डिस्टेंस और स्पीड जो है वो हमारा काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है। तो चलिएगा, इससे जितने भी हमारे क्वेश्चंस बनते हैं तो यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को हम डिस्कस करने वाले हैं, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं। तो सीरीज़ को आगे बढ़ाते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए और देखते हैं सीरीज को किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं सीरीज में। तो चलिएगा, यहाँ पर बढ़ते हैं हम वन बाय वन करके क्वेश्चन की तरफ। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिएगा, तो यहाँ पे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। जैसे कि अगर हम बात करें पहले क्वेश्चन की, एक कार है वो 40 मिनट सेकंड की चाल से चलती है और 2 मिनट में कुल कितनी दूरी तय करेगी। तो यहाँ पे क्या पूछा गया है, दूरी पूछी गई है। ठीक है फ्रेंड, जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, जैसे कि अगर हम बात करें जो हमारा यहाँ पर चाल का, यानी कि अगर हम बात करें चाल की जो हमारे फॉर्मूला है तो वो क्या होता है। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले आपको बता देती हूँ किस तरीके से हम इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर चाल, तो चाल बराबर दूरी बटे समय। ठीक है, चाल बराबर दूरी बटे समय, ये हमारा इसका फॉर्मूला होता है। ठीक है, इसी से ही हम क्या निकालते हैं, दूरी निकालते हैं, समय निकालते हैं और क्या, अगर हम बात करें यहाँ पर चाल निकालते हैं। तो अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, यहाँ पर कितनी दूरी तय करेगा। ठीक है, तो कितनी दूरी बात की गई है, तो यहाँ पर किस चीज़ की बात पूछी गई है, दूरी। ठीक है, यहाँ पर समय हमारा दे दिया गया है, वहीं बात करें तो हमारा चाल दे दिया गया है, दूरी पूछी गई है। जब भी ध्यान रखिएगा, दूरी अगर हम बात करते हैं वन बाय वन करके देखेंगे हम किस तरीके से निकालेंगे दूरी, समय, चाल, है ना। सभी टाइप के क्वेश्चन यहाँ पर हम करेंगे। तो अगर हम बात करें यहाँ पर दूरी निकालने के लिए आप लोगों को क्या करना होता है, दूरी अपनी जगह पर ही रहेगी, आप लोगों को चाल और समय, ठीक है, चाल और समय देखना है, चाल और समय को किस तरीके से क्या करना है। देखिएगा, मैं इसको रफ कर देती हूँ और आगे बताती हूँ आप लोगों को। ठीक है, आपको क्या करना है, चाल और समय को आपस में क्या करना है, मल्टीप्लाई कर देना है। ठीक है, अगर हम बात करें चाल और समय, मल्टीप्लाई का साइन लगा दिया है मैंने, और समय को आप लोग मल्टीप्लिकेशन कीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा हम दिया गया है, टाइमिंग दी जो गई है, मैं इसको रफ कर देती हूँ, समझ गए होंगे आप। तो अगर हम बात करें, चाल बराबर दिया गया है हमारा 40 मिनट सेकंड। ठीक है, और वहीं बात करें तो 2 मिनट में। ठीक है, तो मिनट और यहाँ पर ये भी हमारा मिनट सेकंड में दिया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब हम इसको क्या करेंगे, देखिएगा, जब हमारा मिनट और सेकंड में दिया रहता है तो हम किस में चेंज करते हैं, उसको आवर्स में चेंज कर लेते हैं, है ना। तो अब देखिएगा, यहाँ पर दिया गया है हमारा 40। अब यहाँ पर हम देखेंगे इसका जो समय है, समय दिया गया है हमारा कितना है, 2। ठीक है, इन दोनों को हम क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन करेंगे। ठीक है, हम कर लेते हैं मल्टीप्लिकेशन, तो हमें क्या मिल गया, 80। अब ये क्या है, हमारी 80 हमें दूरी मिली है। ठीक है, लेकिन 80 दूरी मिली है, हमें क्या करना है, यहाँ पर जो मिनट था हमें किस में चेंज करना था, यहाँ पर किस में चेंज करना था, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पे हमें सेकंड में दिया गया है, हम इसे चेंज करेंगे आवर्स में। तो हम कर लेंगे 60 से, तो ये हो गया हमारा 120। अब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई ना करके, जैसा कि मैंने ये किया, ये मिस्टेक नहीं कीजिएगा, है ना, वो मैं आप लोगों को बता रही थी, यहाँ ऐसा मिस्टेक मत कीजिएगा। तो अब हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पर इसकी मल्टीप्लिकेशन प्लस इसकी मल्टीप्लिकेशन, तो 12 चौक 48 और डबल ज़ीरो हमारा ऑलरेडी यहाँ पर हो जाएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा 4800, यानी कि उसने कितनी दूरी तय की, 48 किलोमीटर, 4800 किलोमीटर की टोटल जो दूरी है उसने यहाँ पर तय की है। ठीक है, तो इस तरीके से इसे सॉल्व करना है। अब हम देखेंगे इसी टाइप का दूसरा क्वेश्चन। आई होप आप लोग इतना समझ गए होंगे। ठीक है, मैंने आपको बताया हम कब चेंज करते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमारा मिनट में है और ये सेकंड में है ना। जब डिफरेंस दिया रहता है तभी हम लोग चेंज करते हैं, मीटर में दिया हो और इधर दिया हो हमारा, ठीक है, तब हम चेंज करते हैं, अदरवाइज हमें चेंज करना नहीं होता है। तो अब हम चलेंगे आगे वाले क्वेश्चन पे और देखेंगे आगे वाले क्वेश्चन को किस तरीके से टिक के साथ सॉल्व करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन इसी तरीके से दिया गया है, दो कार हैं, दो कार की जो चाल का अनुपात दिया गया 4.5 अनुपात है, तो समय का अनुपात क्या होगा। देखिएगा जब भी हमारे अनुपात से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं तो उसमें क्या करना होता है, आपको सिंपली एक ही ट्रिक लगानी है, जो हमारे चाल का अनुपात दिया रहता है उसे अपोजिट में समय के अपोजिट में आंसर में रख दीजिए, कुछ भी नहीं करना है। यानी कि अगर हम इसकी डायरेक्टली आंसर की बात करें सॉल्व करने का, तो इसमें कोई मैटर ही नहीं है, 5.4 रख सकते हैं हम इसका आंसर, ठीक है ना। बस इसमें कुछ नहीं करना है आप लोगों को। अब आपके माइंड में ये होगा कि अगर भाई यहाँ पर दो कार की जगह फर्स्ट और सेकंड और यहाँ पर थर्ड दे दी जाए तब क्या किया जाएगा। देखिएगा इसका भी एक यहाँ पर फंडा है, किस तरीके से सॉल्व करते हैं मैं आप लोगों को बता देती हूँ। आई होप ये समझ गए होंगे। जब दो कार दी जाएंगी, देखिएगा कि इसको किस तरीके से करेंगे। जब तीन कार दी गई हैं, अगर सपोज यहाँ पर मैं आपको बात कर लेती हूँ, फर्स्ट का 2 है, एक सेकेंड, हाँ फर्स्ट का 2 है, सेकंड का थर्ड अनुपात है और यहाँ पर 5 है, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे, सपोज पहले हमें फर्स्ट का निकालना है, ठीक है, फिर सेकंड का, फिर थर्ड का सॉरी, अगर हमें फर्स्ट का निकालना है तो हमें फर्स्ट को इसको छोड़ देना, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन करनी है इन दोनों में। तो यहाँ पे 5 3 जा 15, ये हमें फर्स्ट का मिल गया, ठीक। इसी तरीके से अगर हम बात करें, अब हमें किसका चाहिए, अब हमें चाहिए यहाँ पर, अब हमें चाहिए ये 3 है, ठीक है। अब हमें चाहिए यहाँ पर, एक सेकेंड में दोबारा ही लिख देती हूँ, हाँ 2 था, 3 और 5, हाँ। तो हम बात कर रहे थे, अब हमें इसका चाहिए तो इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे। तो अगर हम देखें यहाँ 10 हो गया, अब हमें चाहिए लास्ट वाले का, तो हम इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यानी कि हमें ध्यान रखना है, जिसका निकाल रहे हैं उसको छोड़ करके और उन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है, जो हमारी डिजिट बच जाएगी। तो ये हमारा सही आंसर हो जाएगा 3 डिजिट में, जिसमें अनुपात में क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो आई होप इतना आप लोग समझ गए होंगे। सेशन कैसा लग रहा है फ्रेंड्स, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस तरीके की आने वाली सीरीज़ का आपको लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड। तो चलिएगा अब हम बढ़ते हैं इस तरीके से आगे वाले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं आगे वाले क्वेश्चन हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे। चलिएगा इसको मैं कर देती हूँ रफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ दिया गया है, एक कार है वो 40 मिनट सेकंड की चाल से 2 मिनट में, एक सेकंड, ये दोबारा रिपीटेड हो गया क्वेश्चन, तो इसको हम सॉल्व नहीं करेंगे। हम बढ़ेंगे इसी तरीके से नेक्स्ट वाले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अब ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कार जो है वो 62 किलोमीटर आवर्स की चाल से 9 घंटे में कुल कितनी दूरी तय करेगा। तो यहाँ पे भी दूरी पूछी गई है ना, और क्या क्या दे दिया गया है, चाल दे दी गई है, प्लस हम बात करें तो समय दे दिया गया है। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को अभी बताया था, इसको किस तरीके से करना है ना। अभी मैंने बताया था चाल बराबर दूरी बटे समय होता है, लेकिन हमें दूरी निकालनी है तो हम क्या करेंगे, चाल इंटू समय कर देंगे। अगर हम बात करें यहाँ पर यहाँ पर हमारा दिया गया है 62 किलोमीटर आवर दिया गया, और यहाँ पर 9 घंटे, ऑलरेडी घंटे में दिया गया, वहाँ हमारा मिनट्स में था इसलिए हमने चेंज किया था। बट यहाँ पर हमारा जब घंटे में दिया रहता है तो हमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है। इसको डायरेक्टली हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि अगर हम बात बताएं इसको किस तरीके से सॉल्व करेंगे, चाल बराबर हमारा दिया गया है किलोमीटर, जब भी हमारा किलोमीटर और घंटे में दिया रहता है तब हम कभी भी चेंज नहीं करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमें दिया गया है, यहाँ पर अगर हम बात करें जो समय है वो समय दिया गया हमारा 9 आवर्स, ठीक है, 9 आवर्स दिया गया। तो इन दोनों के आपस में डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर लेंगे। अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिएगा यहाँ आ जाएगा हमारा, कितना हो गया 500, ठीक है, 558 यहाँ पर हमारा जो है इसने कुल दूरी तय की है। बस डायरेक्टली इसको ऐसे ही करना है, इसमें ना आपको किसी का मल्टीप्लाई करना है, नहीं कुछ, ना इसको चेंज करना है, नहीं कुछ, ठीक है। तो इसमें हमने ये भी देखा कि किस तरीके से अगर मिनट से सेकंड में, मतलब मिनट से आवर्स में चेंज करना है तो हमने किस तरीके से किया, डायरेक्टली विदाउट चेंज का जो अगर हमारा क्वेश्चन आएगा वो भी हमने यहाँ पर देख लिया। इसी तरीके से बढ़ेंगे। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व करेंगे, ठीक। वही हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, कार द्वारा 150 किलोमीटर की दूरी 2.5 घंटे में
तय होती है। ठीक है, तो यहाँ पर किसके द्वारा बात की गई है, कार के द्वारा बोली गई है। कितने किलोमीटर की, यानी कि 150 किलोमीटर की दूरी तय करता है, यानी कि डिस्टेंस, है ना, इतनी उसने दूरी तय की है। कितने घंटे में, यहाँ पर समय दे दिया गया है और डिस्टेंस दे दी गई है। बात करें तो यहाँ पर हमारी चाल बोली गई है। जैसे कि मैंने फर्स्ट क्वेश्चन में ही आप लोगों को फॉर्मूला बताया था, चाल बराबर दूरी बट्टे समय, तो यहाँ पर हम उसी फॉर्मूले को अप्लाई करेंगे। तो अगर हम बात करें यहाँ पर चाल बराबर दूरी बट्टे समय, चाल हमें पूछा गया, अगर हम बात करें दूरी, तो दूरी हमारे यहाँ दी गई है 150 किलोमीटर, वहीं दी गई है आवर्स में, यानी कि घंटे में दिया गया है। और अगर हम डिस्टेंस की बात करें किलोमीटर में दिया गया है, तो हम बिल्कुल भी चेंज नहीं करेंगे, डायरेक्टली इसको ऐसे ही रख लेंगे। अब यहाँ पे बच्चों को बड़ी ही कन्फ्यूजन होगी कि ये जो हमारा फ्रैक्शन में दिया गया है इसको किस तरीके से करें। फ्रैक्शन में है तो इसको कोई बड़ी बात नहीं है, इसको इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। 2 दूनी 4, 4 और 1 5, 5/2 आ गया है। जब अगर हम इसके नीचे मतलब 5/2 रखेंगे तो हमारी नीचे वाली संख्या हमेशा ऊपर चली जाती है। और हम अगर बात करें, ये 2 हमारे यहाँ पर कोई मायने नहीं रखता है। ठीक, तो ये संख्या हमारी ऐसे हो गई है। वहीं अगर हम इसको कट करेंगे तो देखिएगा 30 होगा, और 32 जो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, 60। ठीक, ये 60 है। ओके, इस तरीके से हम क्वेश्चनों को सॉल्व कर सकते हैं। तो कैसे लगे आप लोगों को सारे क्वेश्चंस? तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। इसी तरीके से हम मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन में, नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, लेवल के साथ, लेवल बढ़ाएंगे। यहाँ पर ये हमारे बेसिक टाइप के क्वेश्चंस थे, और जिन लोगों को नहीं आते थे उनके लिए आई थिंक ये सीरीज़ काफ़ी बेटर रही होगी। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट सीरीज़ में। टेक केयर, बाय बाय।